ये जनजाति के सरदार पहले चाकू से त्वचा काटते हैं और टाइगर का पैटर्न जैसा डिजाइन देते हैं। वे उस पर ज्वालामुखी के राख लगाते हैं ताकि निशान का रंग गहरा हो जाए। घाव के भरने के उभरे हुए निशान सजावट का ही नहीं बल्कि सामाजिक स्थितियों का प्रतीक होते हैं। जनजाति में जितने निशान आपके शरीर पर हो आप उतने ही लोकप्रिय माने जाते हैं। इसके अलावा लकड़ी के कोयले के चूर्ण को मसूड़े पर एक नुकीली ब्रश से तब तक लगाते हैं जब तक कि मसूड़ा गहरा रंग का न हो जाए। जिस लड़की के मसूड़े जितने गहरे रंग का होता है उन्हें उतने ही शादी के रिश्ते आते हैं क्योंकि उनको सुंदर माना जाता है। उसके अलावा वो अपने मृत बच्चों को पेड़ के खोखले में रखते हैं और उसे पैक कर देते हैं। ऐसा माना जाता है कि उनके मृत बच्चे पवित्र होकर फिर से जन्म लेते हैं। ऐसे ही रोचक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।